अरे भाई क्या ही पलटी हुआ यार घाट सेक्शन पे। ये घाट है भाई, उधर से एकदम डाउनिंग है। हाँ, बहुत बेकार पलटी हुआ है। ड्राइवर को शायद चोट नहीं आया है क्योंकि ये ड्राइवर ही घूम रहे हैं उस्ताद। देखो यहाँ पे हैं। गाड़ी बहुत ही बेकार पलटी हो भाई। क्रेन आया है, अनाज लोड हुआ था, पूरी तरह पलटी हो गया है। ये हैदराबाद नागपुर वाले रोड पे है। ये पीछे पूरा ट्रैफिक लग गया है और शायद सुबह टाइम में हुआ है। देखो पूरा ट्रैफिक लग गया। अब रोड में कट है नहीं। जो पीछे वाले हैं वो तो रिवर्स करके निकाल ले रहे हैं, बाकी इधर वाले जब तक गाड़ी उठेगी नहीं तब तक ये लोग जा नहीं सकते। तो भाई लोग, ये लोग का तो बड़ा टाइम बेकार हो गया।